इस बिल्ली ने अपने मालिक को ही अपना फूड डिलीवरी बॉय बना दिया। दोस्तों, इस लड़की ने अपनी बिल्ली को एक खास ट्रिक सिखाई। जब भी भूख लगे इस बटन को दबाना। बटन दबाते ही टिंग की आवाज आती और लड़की उसे खाना दे देती। शुरुआत में लड़की ने उसे 2-4 बार सिखाया और देखते ही देखते बिल्ली ने यह ट्रिक सीख ली। अब जैसे ही उसे भूख लगती वह दौड़कर बटन दबाती और खाना पा जाती। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आया जब यह शरारती बिल्ली जरूरत से ज्यादा स्मार्ट हो गई। जब उसकी मालकिन काम में व्यस्त होती तब भी यह बार बार घंटी बजाकर खाना मांगती। बेचारी लड़की परेशान हो जाती, लेकिन इस नटखट बिल्ली की क्यूटनेस देखकर गुस्सा भी नहीं कर पाती। ऐसी स्मार्ट और शैतान बिल्ली के लिए चैनल को सब्सक्राइब